Good morning, friends, and once again, welcome from sharestradingschool.com. Today, 27th August 2019. Just to remind you about today's seminar, today we have scheduled seminar in Thane office. That seminar number is 2804 seminar, and it's a walk-in program. It will be for 4 hours, wherein we will be discussing about strategies which we are using for regular trading, and we have been teaching those strategies. Those are all proprietary strategies which we are using, and it is time-tested, proven, and most successful. So anybody who want to know about those strategies, anybody who want to learn stock market and use this as a best second source of income, then certainly they can come and join us for this seminar. Now, coming to Nifty's analysis, yesterday, whatever we have discussed, each and every point, like we said that market will be opening around 11,000, which is a major resistance level. Indeed, market opened almost at 11,000, and after that, it will not sustain that growth. It will lose that growth and will try and fill the gap. And that's what actually market initially opened with the gap, that is at 11,000, where we were expecting that opening. And after that, it started coming down, and that gap was filled. And after that, market again pulled back. And this pullback is showing as a strength of the recovery. And it has just closed around this 20 EMA in daily chart. Now, as far as trend line is concerned, which we have plotted in intraday formation, or that trend line was basically nothing but a neckline of previous head and shoulder pattern. It has just touched that neckline and quite below this 100 EMA into hourly chart. So in my view, it will be a little struggle for the market to cross at 11,100 level. And even after it crosses that, then there will be major resistance at 11,150. So, 11,000 or 11,150 ka major resistance market abhi filhal face karega. Itne aasani se isko upar cross karna mushkil rahega. Ye two early chart mein thoda sa clear dikhta hai, kyunki jab hum isko early chart mein dekhte hai, to early chart ye dikha raha hai ki 100 EMA ke upar hum ja chuke hai, lekin trend line ka resistance hum face kar rahe. Secondly, upar ki jo price accumulation level hai, wo hai 11,150 ki. So, us level pe wapis resistance hume price ke hisab se early chart mein dikh raha hai. So, ye mujhe kafi clear dikh raha hai ki by that time RSI early chart mein overbought condition mein bhi aayega. So, around 150, yani 11,100-11,150 के पास मार्केट को थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग फेस करना होगा, और वहां से फिर नीचे आके ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेगा, या तब आर्ली चार्ट में 100 EMA अगर इधर रहेगा तो उसको सपोर्ट लेके फिर बाउंस होके फिर 11,150 की लेवल वो क्रॉस करे तो वो ज्यादा बेहतर होगा. यानी मैं फिलहाल ये एंटिसिपेट कर रहा हूँ मार्केट को कि मार्केट यहाँ से जो फॉर्मेशन क्रिएट करेगा उसका एक छोटा सा टेंटेटिव फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करूं कि यहां से अगर मार्केट ऊपर जाए जो इस ट्रेंड लाइन की तरफ आएगा, वहां से इसको रेजिस्टेंस लेगा, फिर ट्रेंड लाइन यानी रेजिस्टेंस लाइन को रेजिस्टेंस लेके यहां सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, तब तक ये जो लेवल है, ये जो मूविंग एवरेज है, शायद थोड़ा सा ऊपर आ जाए. और ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट वर्क करके सेकंड टाइम जब इसको वो ब्रेक करे, तब ये ब्रेकआउट लेवल पे बाय करने में ज्यादा अकलमंदी होगी. सो मेरे ख्याल से अगर हम ऑलरेडी बुलिश नहीं है, अगर आपने ऑलरेडी ट्रेड पोजीशन में नहीं है, तो वेट करें मार्केट इस गैप को ओपन होके यहाँ से नीचे ट्रेंड लाइन के सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाएगा, तब हम एंटर करेंगे. ऑलरेडी अगर आप बुलिश है तो ऑब्वियसली आपको 100 EMA के नीचे स्टॉप लॉस लगा के वेट करना होगा, और प्राइस के हिसाब से अगर आप स्टैटिक कर रखना चाहते हैं तो ये जो लो है इस लो के नीचे स्टॉप लॉस लगा के आप अपना लॉन्ग पोजिशन ओपन रख सकते हैं. सो ये हमारी स्ट्रैटेजी है, और ये स्ट्रैटेजी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं आपकी ट्रेडिंग के लिए. एक स्टॉक जो जनरली डिस्कस करता हूँ, तो आज मैं आपके साथ एक स्टॉक डिस्कस कर रहा हूँ, है रिलैक्सो. रिलैक्सो के इस चार्ट में हम क्लियरली देख रहे हैं कि ये काफी अच्छा एक्यूमुलेशन ब्रेकआउट दे रहा है. ये विथ राइज इन वॉल्यूम आ रहा है ऑलमोस्ट 59 के पास चल रहा है. सो ये फिलहाल हमारी जो 205 ट्रेड टू 1 CR स्ट्रेटजी है, उस स्ट्रेटजी में ये स्टॉक को हम सिलेक्ट कर सकते हैं. सो रिलैक्सो ये हमारे लिए वीकली या स्विंग ट्रेडिंग के लिए एक आइडियल स्टॉक आज के लिए है.
और दूसरा एक स्टॉक आपके साथ डिस्कस करूं जो है हिंदुस्तान यूनिलीवर के डेली चार्ट में ये मुझे उतना स्ट्रांग नहीं दिखता, इसके लिए मैं प्रायोरिटी में अभी रिलैक्स को रख रहा हूँ। वेयरएज एचयूएल का स्टॉक जो है वो इंट्राडे में मुझे बेटर दिखता है। जो फॉर्मेशन हमें डेली चार्ट में दिख रहा है रिलैक्सो में, वो फॉर्मेशन ऑलमोस्ट नॉट रियली एग्जैक्टली सेम बट ऑलमोस्ट उस तरह का फॉर्मेशन हमें आर्ली चार्ट में हिंदुस्तान यूनिलीवर में दिख रहा है। और यहाँ नीचे वॉल्यूम का स्पाइक और ये डेली चार्ट का एक छोटा सा स्ट्रॉन्ग बुलिश बार, उतना एक छोटा सा वार्निंग मुझे एचएलएल में दिख रहा है वो ये कि ये ओवरबॉट कंडीशन में है और डेली चार्ट में मुझे यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा हुआ नहीं दिख रहा। सो ये दो स्टॉक में सिलेक्ट करके भले रखूँ, एचयूएल में अगर ये सिलेक्ट करता हूँ मुझे इंट्राडे में अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो ही, क्योंकि मुझे आर्ली चार्ट में वो ज्यादा स्ट्रांग बुलिश दिखता है ना कि डेली चार्ट में। सो इसके लिए मैं अगर एचयूएल सिलेक्ट कर रहा हूँ तो सिर्फ इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए और रिलैक्सो में सिलेक्ट करता हूँ स्विंग ट्रेडिंग के लिए। सो ये दो स्टॉक्स हम मॉनिटर कर सकते हैं। निफ्टी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। सो थैंक यू वेरी मच फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, विशिंग यू बेस्ट ऑफ लक, गुड डे।